Go. अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सैयद जावेदुद्दीन शाह वारसी TV7 उर्दू न्यूज़ में आपका इस्तकबाल करता हूं। आइए नाजरीन, देखते हैं आज की ये खास खबर। नाजरीन, खबर है डबीरपुरा पुलिस स्टेशन हुदूद के दारुल-शिफा एरिया से। जहांगीर डेयरी फार्म के एक मुलाजिम ने दूध में मिलाया भैंसों को पिलाने वाला पानी। इसकी खबर डबीरपुरा पुलिस स्टेशन को होते ही जहांगीर डेयरी फार्म के ओनर पर केस दर्ज करते हुए शॉप को क्लोज करवा दिया। आइए नाजरीन, देखते हैं हमारे नुमाइंदा रिपोर्टर मोहम्मद नुमान अहमद की ये तफसीली खबर।